One more example is there based on thermodynamics. इससे आपका Q की वैल्यू पॉजिटिव नेगेटिव कब लेनी है, डेल्टा U पॉजिटिव नेगेटिव कब आएगा, ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट से एक न्यूमेरिकल से सॉल्व हो जाएंगे. तो काफ़ी ध्यान से करते हैं इस क्वेश्चन को. फर्स्ट लेट्स रीड दिस क्वेश्चन. एन आइडियल गैस इंजन ऑपरेट इन अ साइकिल हूज पीवी ग्राफ इज गिवन. कैलकुलेट द वर्क डन इन कंप्लीट साइकिल. तो वर्क डन इन कंप्लीट साइकिल मीन्स ए टू बी, बी टू सी, सी टू डी एंड डी टू ए. तो इसको हम सॉल्व करते हैं वन बाय वन स्टेप. सो सी, लेट्स सी इन द स्टार्टिंग फॉर ए टू बी. ए टू बी में हमें क्या दिख रहा है, W इज इक्वल टू इंटीग्रेशन ऑफ P इंटू डी वी. सो ए टू बी हमें कैलकुलेट करना है A से B के लिए. सो यू कैन सी W इज इक्वल टू इंटीग्रेशन ऑफ P डी वी. यहाँ A से B के लिए आपका प्रेशर कितना है, दैट इज P2 एंड ऑल्सो कॉन्स्टेंट. तो इंटीग्रेशन ऑफ डी वी का मतलब V विद द लिमिट्स, इंटीग्रेशन ऑफ डी वी विद द लिमिट्स V2, sorry v1 to v2. so this will give you p2 and then v2 minus v1. again we see for b to c ke liye agar hum dekhe then that is isochoric process. uske liye ye work done zero hoga. isi time pe main aapko iske liye bhi bata de rahi hu that when we are going for d to a is case mein bhi work done hamara zero hoga. ये बी टू सी और डी टू ए के केस में वर्क डन जीरो होगा एज दीज आर आइसोकोरिक प्रोसेस. ठीक है, फिर से देखते हैं फॉर डी टू ए, सॉरी फॉर सी टू डी. सी टू डी में क्या हो जाएगा, डब्ल्यू इज इक्वल टू इंटीग्रेशन ऑफ पी डी वी. लेकिन यहां पे ये पी कौन सा है, दिस इज पी वन. So you can take this P1 outside and integration of dV का मतलब V with the higher limit means V1 minus V2. ठीक है, यहाँ से यहाँ, तो this is higher limit, this is lower limit, V1 minus V2. Now you can add all these four equations, equation 1, 2, 3 and 4. Then what is the total work done? Total work done is equal to P2 V2 minus V1 plus 0 plus 0 plus P1 V1 minus V2. So what is the work done over here? You can take V2 minus V1 as common. So V2 minus V1 और अंदर क्या आएगा, P2 minus P1. This is your work done for this situation. तो ये हो गया आपका पहला कैलकुलेशन. Now what is the second part? Indicate on which part of the cycle heat is absorbed or liberated. Absorbed or liberated का मतलब ये है कि हमें Q का sign की value निकालनी है. अगर Q का sign find out करना है, अगर sign positive है that means heat is given to the system, और अगर sign negative है that means heat is liberated from the system. So we can see here. For first of all we will see for path A to B. A to B पे क्या हो रहा है, तो देखते हैं कि A to B में heat liberate हो रही है या absorb हो रही है. So A to B when you are going, then always you have one general formula of thermodynamics. First law of thermodynamics, dQ is equal to dU plus dW. Here you know what is your dW. I must write that answer which we will use further. W is equal to P2 minus P1 or V2 minus V1. I think ये शायद result था. तो dQ is equal to dU plus dW. अब A से B के लिए हम निकालेंगे, तो dU is equal to क्या हो जाएगा आपका, CV into dT plus dW is equal to आपका होगा P into dV. P will be your P2 into dV. For isobaric process, now you see here, since you know according to Mayer's relation CP minus CV
is equal to R. So on the place of CV, I can write CP minus R into DT plus P2 into DV. Okay, now this will turn into CP of DT minus R of DT plus P2 of DV. Now you know this thing that PV is equal to, for one mole of gas it is RT. So if it is RDT, then it can be written as, in this case pressure is constant. If P is constant, then we can write PDV is equal to R of DT. So isko hum yahan pe use karenge, then what we will get again, CP DT minus P2, since I am talking about this thing, so ye hoga P2, P2 DV plus P2 DV, ye part yahan pe cancel hoga aur Q aapko milega, Q is equal to CP into DT for N is equal to 1 mole of gas. ठीक है, अब ये चीज हमेशा याद रखनी है कि when we are seeing delta U is equal to CV into delta T. ठीक है, यहाँ ये कुछ पॉइंट है जो मिस्टेक करते हैं. DU is equal to N CV DT. D लिख लेते हैं. DU is equal to N CV DT और DQ is equal to N CP DT. ये पार्ट में डायरेक्टली लिख सकती थी, बट आई वॉन्टेड टू टेल यू कि बहुत लोग इसमें कंफ्यूज होते हैं कि इंटरनल एनर्जी जब पूछता है तो वी किट कम टर्म भी होता है, और जब हीट होती है तो उसमें पी कैसे आ जाता है. तो ये एक तरीके से रिलेशन मैंने आपको यहाँ पे बताना चाहा है. सो नाउ डू की यूज इक्वल टू योर सी पी इन टू डी टी. इस केस में नाउ फर्दर वी सी, दिस इज अ पी वी ग्राफ ऑफ इंजन ऑपरेटर. सो इफ इट इज इंजन ऑपरेटर, इसका मतलब एक प्रोसेस आइसोथर्मल है और एक प्रोसेस आपका आइडियाबैटिक है. ठीक है, तो यहां पे देखिए क्यू की जो वैल्यू है यहाँ पे, दैट इज सी पी इंटू डी टी. तो सी पी को हम फर्दर क्या लिख सकते हैं, दैट सी पी अपॉन सी वी इज इक्वल टू गामा. तो सी पी कैन बी रिटन एज, एंड सी पी माइनस सी वी इज इक्वल टू आर. तो सी वी यहाँ पे हो जाएगा, सॉरी सी पी यहाँ पे हो जाएगा गामा इंटू सी वी माइनस सी वी इज इक्वल टू आर. CP is equal to gamma of CV. So I can take CV here common, and then inside it will become gamma minus 1 is equal to R. So CV is equal to ho jayega R upon gamma minus 1. Similarly, when we will put it in this equation, then we will get value of CP as gamma upon gamma minus 1 into R. This gamma value is always greater than 1. तो सी अगर गामा की वैल्यू ऑलवेज ग्रेटर देन वन है, दैट मीन्स दिस सी पी इज पॉजिटिव. सो इफ दिस सी पी इज पॉजिटिव, सो दिस क्यू वैल्यू इज ऑल्सो कमिंग हेयर पॉजिटिव. सो आई कंक्लूड दैट दिस वैल्यू इज कमिंग एज पॉजिटिव. मतलब ए से बी तक के जाने के लिए यहाँ पे हीट एब्जॉर्ब्ड हुई. ठीक है, फाइनली हियर वी कैन राइट CP is equal to gamma R gamma minus 1 and this is DT. ठीक है, तो Q is equal to gamma of gamma upon gamma minus 1. R DT का मतलब क्या हो जाएगा, दिस इज R. मान लीजिए यहाँ पे टेम्परेचर दिस वन इज T1, दिस इज T2, तो हो जाएगा आपका T2 minus T1. आर टी टू माइनस टी वन के केस में क्या होगा, क्यू इज इक्वल टू गामा अपॉन गामा माइनस वन आर टी टू माइनस आर टी वन. तो
यू नो वेरी वेल दैट PV इज इक्वल टू RT. तो जब हम T2 की बात करें तो मतलब इसके रिस्पेक्ट में जो हमारा प्रेशर और वॉल्यूम होगा हम उसको लिखेंगे. तो RT2 का मतलब हो जाएगा P2V2 गामा अपॉन गामा माइनस 1 इज इक्वल टू P2V2 माइनस RT1 के लिए ये होगा. तो ध्यान दीजिए यहाँ पे P2V1 लिखा है. सो दिस विल कम P2V1. P2 अगर हम यहाँ से कॉमन ले लें देन वी विल गेट V2 माइनस V1 गामा अपॉन गामा माइनस 1 दिस इज P2 और V2 माइनस V1. नाउ सिंस V2 इज मोर देन V1 देन अगेन आई कैन कम से हियर दैट दिस Q इज पॉजिटिव. ठीक है, मैंने फर्दर उसको आगे सॉल्व किया है एंड देन यू गॉट दिस Q इज इक्वल टू गामा अपॉन गामा माइनस 1 P2V2 माइनस V1. तो इस एक पार्ट की हो गई. दिस इज मीन्स ए से बी तक जाने के लिए हीट एब्जॉर्ब हुआ है दैट इज पॉजिटिव. इस पार्ट की बात हम करते हैं BC की. When we will talk about, अब मैं इसको पॉइंट को भी यहाँ पे लिख देती हूँ, that CV is equal to R upon gamma minus 1. ये याद रख लीजिएगा, इसकी कई बार डायरेक्ट यूज करने की जरूरत पड़ती है. गामा अपॉन गामा माइनस 1 into R. Now we will talk for B to C. ये ए पार्ट का आंसर था फॉर B to C. B to C में जब हम आएंगे देन अगेन वी विल सी DQ इज इक्वल टू DU प्लस DW. नाउ दिस इज आइसोकोरिक प्रोसेस. सो DW तो आपका जीरो हो गया और DQ यहाँ पे कितना हो गया CV इंटू DT. ठीक है, CV की वैल्यू आपकी क्या है, R अपॉन गामा माइनस 1 R upon gamma minus 1 and this is DT. तो जब B से C की बात करेंगे T1, T2, assume this temperature as T3 and at this point temperature is T4. तो देखिए DQ is equal to DU plus TW, DQ is equal to CV DT. यहाँ पे temperature कितना होगा T3 minus T2. तो DQ is equal to R minus 1. फर्दर इसको इंटीग्रेट करेंगे देन यू विल गेट दिस T3 माइनस T1 सॉरी T2. फिर से आगे R अपॉन गामा माइनस 1 R T3 सॉरी R अंदर अगर ले ले तो ये हो जाएगा R T3. फिर से इसी तरीके से R T3 मतलब PV हो गया लेकिन T3 कहाँ आ रहा है ये, तो इसके रिस्पेक्ट में ये वैल्यू क्या है P1V2 माइनस T2 का मतलब हो जाएगा P2V2. तो ये हो गया P2V2. सो Q इज इक्वल टू 1 अपॉन गामा माइनस 1. वी कैन टेक हियर कॉमन एज V2. तो ये V2 हो गया और अंदर हो गया हमारा P1 माइनस P. नाउ व्हाट इज P1? ये P1 है. P1 इज लेस दैन P2. तो इसका मतलब ये जो वैल्यू है वो आपकी नेगेटिव है. दैट मीन्स हीट इज रिलीज्ड बाय द सिस्टम. दैट मीन्स दिस क्यू इज हियर नेगेटिव और क्यू इज नेगेटिव. सो वी कैन कंक्लूड दैट हीट इज रिलीज्ड फ्रॉम B to C. इन द सेम वे व्हेन यू विल गो फॉर C to D देन ऑल्सो यू विल फाइंड द सेम थिंग दैट क्यू इज नेगेटिव. Here also, if you will do with the same method, then again you will find that heat is released in the system and again when you will proceed it, then you will get in this part heat is added to the system. Similarly, you can do for CD also and DA also and then you can calculate the total work done in this given case. So, jab aap A to B, B to C के लिए मैंने निकाल दिया आपके सामने, C to D और D to A के लिए आप निकालोगे एंड देन व्हेन यू विल ऐड, बिकॉज व्हाट इज आवर टोटल, इफ आई वांट टू आस्क व्हाट इज आवर टोटल हीट देन आई विल राइट Q A to B प्लस Q B to C प्लस Q C to D एंड प्लस Q
D to A, then my answer will come. You can check in your copy. आप calculate करेंगे तो आपको यही मिलना चाहिए. P2 minus P1 is equal to V2 minus V1. ये चीज़ आपको अगर मेरा पुराना लेक्चर याद होगा तो आपको पहले ही समझ जाना चाहिए था कि आंसर यही होगा, क्योंकि दिस इज़ अ साइक्लिक प्रोसेस. सो आई टोल्ड यू कि साइक्लिक प्रोसेस में चेंज इन इंटरनल एनर्जी हमेशा ज़ीरो होती है. तो डेल्टा यू का तो कोई रोल ही नहीं रहा, खाली डब्ल्यू का है. डब्ल्यू कैसे निकालेंगे? सिंस डब्ल्यू इज इक्वल टू पी इंटू वी, तो हमेशा ध्यान रखें कि अगर कोई क्लोज फिगर है, सी W इज इक्वल टू पी इंटू डी वी, इंटीग्रेट हम कर देते हैं. तो अगर ये प्रोडक्ट है, आपको पता है कि इसको आपको कैसे निकालना है, एरिया इन दिस कर्व. क्लोज सरफेस है तो अंदर का एरिया, ओपन सरफेस है तो एरिया अंडर द गिवन लाइन. मतलब ये बात मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करना चाहती हूँ थोड़ा, कि मान लीजिए ग्राफ ऐसे ही हो, खाली यहाँ से यहाँ तक हो. समहाउ यू नो हाउ टू कैलकुलेट वर्क डन टू गो फ्रॉम ए टू बी, ठीक है? तो इसका मतलब ये नहीं होगा, इसका मतलब होगा एरिया अंडर द गिवन लाइन. इसका एक मतलब, अगर आपको इंटर का फिजिक्स क्लियर होगा तो वर्क डन इज इक्वल टू होगा एरिया अंडर कर्व ए बी, ठीक है? बिकॉज इट्स नॉट क्लोज, लेकिन ये क्लोज फिगर है. यू कैन सी द एरो, ये क्लोज फिगर है. तो अगर इसमें हमें वर्क निकालना है देन एरिया ऑफ दिस क्लोज पार्ट. इस चीज का ध्यान रखिएगा. योर नेक्स्ट टॉपिक इज एंट्रोपी. एंट्रोपी का मतलब क्या होता है, कुछ आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि वैसे लोग कहते हैं एंट्रोपी मतलब डिस्टरबेंस. तो क्या डिस्टरबेंस है ये, किसकी एंट्रोपी बढ़ती है, इसको हम कैसे समझेंगे? जैसे कि मान लीजिए कि कोई सॉलिड है, ठीक है? तो जो सॉलिड के मॉलिक्यूल्स हैं वो बंधे हुए हैं. अगर आप उनको हीट दोगे तो उसकी वजह से क्या होगा कि वो अपने, अगर आपने सफिशियंट हीट दी तो वो अपना पोजीशन से डिस्पर्स होने लगेंगे, मतलब अपना पोजीशन चेंज करने लगेंगे. तो ये क्या हुआ कि जो उनके लिए जो अरेंजमेंट कर रखी गई थी उसमें अब क्या हो गया, कुछ डिस्टरबेंस जनरेट हो गया. तो यही चीज़ होता है कि जब हम किसी सिस्टम में कि कुछ ऐसी एनवायरनमेंट में कुछ ऐसी एनर्जी है जो मतलब एनवायरनमेंट की जो एनर्जी है That is always total energy पूरे यूनिवर्स की तो कॉन्स्टेंट है, लेकिन जब हम किसी सिस्टम की बात करते हैं, अगर हम उसको कुछ हीट दे रहे हैं तो उस केस में क्या होगा, उसमें डिस्टर्बेंस बढ़ेगा. जैसे कि वाटर है या गैस है, वाटर का इसलिए आप देख सकते हो कि अगर आपने उसमें हीट दिया उसकी वजह से क्या होगा, वो एक्सपांड होगा. मतलब उसके मॉलिक्यूल्स जो पहले किसी और फॉर्म में थे वो अब उनका वॉल्यूम बढ़ जाएगा. तो उसमें क्या हुआ, डिस्टर्बेंस बढ़ गई उनके मॉलिक्यूल्स के बीच में. लेकिन अगर आप उससे हीट ले लो तो उसमें क्या होगा कि वो सॉलिड फॉर्म में आ जाएंगे. मीन्स दे विल कम टू द मोर बाउंड. मोर बाउंड होने का मतलब ये है कि उनके अंदर का जो डिस्टर्बेंस होगा वो और कम हो जाएगा. तो एक तरीके से ये कहते हैं कि जब भी किसी बॉडी को हम, किसी सिस्टम को हम हीट देते हैं तो उसकी एंट्रोपी बढ़ती है, और अगर सिस्टम से हम हीट ले लेते हैं तो उसकी एंट्रोपी कम हो जाती है. एंट्रोपी क्या है, एंट्रोपी को हम इस तरीके से डिफाइन करते हैं कि मेजरमेंट ऑफ सिस्टम्स थर्मल एनर्जी पर यूनिट टेम्परेचर, ठीक है? एक डेफिनेट टेम्परेचर पे कितनी हीट ट्रांसफर हो रही है, बट दैट इज नॉट यूजफुल फॉर एनी वर्क, दैट इज नोन एज एंट्रोपी. एंट्रोपी इज एन एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी. मैंने पहले आपको बता चुके हैं कि व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी, विच डिपेंड्स ऑन मास. इट इज नॉन कंजर्व्ड स्टेट फंक्शन. एंट्रोपी इज आइसोलेटेड. एंट्रोपी ऑफ आइसोलेटेड सिस्टम नेवर डिक्रीजेस. आइसोलेटेड सिस्टम जिसको हम हीट दे नहीं सकते हैं, जो सबसे अलग है, एकदम सेपरेट है, तो उसकी एंट्रोपी क्या होगी, कभी भी हम उसकी एंट्रोपी को डिस्टर्ब नहीं कर सकते हैं. इसी तरीके से अकॉर्डिंग टू दिस डेफिनेशन वी हैव द फॉर्मूला फॉर द एंट्रोपी दैट थर्मल एनर्जी पर यूनिट टेम्परेचर. सो थर्मल एनर्जी गिवन टू द सिस्टम पर यूनिट टेम्परेचर, एंड इफ वी इंटीग्रेट देन वी विल गेट द डिस्टर्बेंस. मीन्स वी विल गेट दी एंट्रोपी. एंट्रोपी में कितना चेंज हुआ इसको हम यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं. एक और एंट्रोपी के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे, कि फॉर
एडियाबेटिक प्रोसेस उसमें क्या है, एडियाबेटिक प्रोसेस को ना हीट दे सकते ना ले सकते, तो अगर कोई एडियाबेटिक प्रोसेस है तो उसकी एंट्रोपी को भी कभी हम डिस्टर्ब नहीं कर सकते, बिकॉज सी क्यू इज इक्वल टू जीरो देन डेफिनेटली चेंज इन एंट्रोपी इज ऑल्सो इक्वल टू जीरो। तो ये एंट्रोपी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। अभी से एंट्रोपी को हमने जो थर्मोडायनामिक्स का फॉर्मूला पढ़ा है कि डी क्यू इज इक्वल टू डी यू प्लस डी डब्ल्यू, इससे हम रिलेट करेंगे, क्योंकि आपने हीट आइसोथर्मल आइसोबारिक कई सारे तरीके में पढ़ा है, तो हर तरीके से एंट्रोपी कितनी कितनी आएंगी इसको हम यहाँ पे देखते हैं। सो लेट्स सी एंट्रोपी एंड लॉज ऑफ थर्मोडायनामिक। लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स, सो यू नो अकॉर्डिंग टू थर्मोडायनामिक्स डी क्यू इज इक्वल टू डी यू प्लस डी डब्ल्यू, डी यू इज इक्वल टू सी वी इंटू डी टी और डी डब्ल्यू इज इक्वल टू पी इंटू डी वी। ठीक है, दिस इज योर डी क्यू। एंट्रोपी कितनी होगी, एंट्रोपी इज इक्वल टू, दिस इज माई फर्स्ट इक्वेशन, पी डी वी की जगह मैं आर डी टी भी लिख सकती हूँ, सो यू कैन सी हियर देयरफॉर योर एंट्रोपी डी एस इज इक्वल टू इंटीग्रेशन ऑफ डी क्यू अपॉन टी विच मीन्स सी वी अपॉन टी इंटू डी टी प्लस पी डी वी को मैं यहाँ पे डायरेक्ट कन्वर्ट कर रही हूँ आर डी टी में। मैंने अभी बोला था आपको कि वेर एवर नीडेड वी कैन कन्वर्ट इट हियर, ये हो गया। तो दिस इज ऑल्सो इंटीग्रेशन एस वन से एस टू, सो दिस विल गिव मी एस टू माइनस एस वन इज इक्वल टू सी वी फ्रॉम टेम्परेचर टी वन टू टेम्परेचर टी टू फ्रॉम टेम्परेचर टी वन टू टेम्परेचर टी टू। तो सी वी उसके बाद क्या हो जाएगा, ये आपका एल एन टी टू अपॉन टी वन प्लस आर एल एन टी टू अपॉन टी वन, ये हो गया हमारा चेंज इन एंट्रोपी अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स। नाउ सी द नेक्स्ट केस इन आइसोकोरिक प्रोसेस। इन आइसोकोरिक प्रोसेस वहां पे क्या होगा, आइसोकोरिक प्रोसेस यू नो वेरी वेल नाउ व्हाट्स द मीनिंग ऑफ आइसोकोरिक प्रोसेस। आइसोकोरिक प्रोसेस का मतलब होगा कि डी डब्ल्यू इज इक्वल टू जीरो, तो आपके डी क्यू इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, सीधे डी यू विच इज इक्वल टू सी वी इंटू डी टी। ठीक है, तो डी एस आपका कितना हुआ, इंटीग्रेशन ऑफ डी क्यू अपॉन टी। मैं यहाँ पे सारे स्टेप करती हूँ ताकि आपको कहीं पे कोई डाउट फंसी हो तो आप उसको बार बार देख करके अच्छी प्रैक्टिस कर ले। और इसको हम इंटीग्रेट करेंगे अगेन फ्रॉम टेम्परेचर टी वन टू टी टू, सो दिस इज सी वी एल एन टी टू अपॉन टी वन। तो आपको क्या मिलेगा कि एस टू माइनस एस वन इज इक्वल टू सी वी एल एन टी टू अपॉन टी वन। ठीक है, दिस इज आइसोकोरिक प्रोसेस। आइसोकोरिक प्रोसेस के बाद नेक्स्ट इज आइसोबारिक प्रोसेस। आइसोबारिक प्रोसेस, आइसोबारिक प्रोसेस का मतलब P इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट और dP इज इक्वल टू जीरो। सो अगेन यू कैन राइट हियर dQ, मैं डायरेक्टली लिख सकती हूँ आइसोबारिक प्रोसेस में। मैं आपको पहले बता चुकी हूँ कि दिस कैन बी रिटन एज CP इंटू dT, मैं फिर से इसको नहीं लिख रही। सो हियर यू कैन सी dS इज इक्वल टू dQ अपॉन T, तो dQ का हो जाएगा CP इंटीग्रेशन ऑफ 1 अपॉन T एंड dT। अगेन दिस विल कम एज S2 माइनस S1 इज इक्वल टू CP
ln T2 upon T1. This is temperature. Keep remember, everywhere I have taken as for 1 mole of gas. And then last is your isothermal process. For isothermal process, you know T delta T is equal to 0. And if delta T is equal to 0, so which of the parameter of thermodynamics is depending only on temperature? That is internal energy. So yahan pe agar delta T 0 hai, this implies that change in internal energy is also 0. So for isothermal process, delta T is equal to 0. That means delta U is equal to 0. So dQ is equal to dU, that is 0. And this is dW. So dQ kitna ho jayega? This will come as integration of P into dV. Now you know PV is equal to RT. T constant hai, R constant hai. So I can express P in terms of other constant RT by V. So ye yahan pe rakhenge, then I will get dQ is equal to RT. Now directly I am doing ln V2 upon V1 for the limits V1 to V2. ठीक है? 1 upon V integration of dV का हो जाएगा ln V, that is V2 upon V1. Now we know since T is constant, तो P1 V1 is equal to P2 V2. तो यहाँ से हमें क्या मिलता है? कि V2 upon V1 is equal to P1 upon P2. That means I can also say as RT ln this is P1 upon P2. तो एंट्रोपी हमारा क्या हो जाएगा? एंट्रोपी विल कम इंटीग्रेशन ऑफ dQ जो हम कर चुके अपॉन T. सो इट विल कम R ln P1 upon P2 और इक्वल टू R ln V2 upon V1. ये हो गया हमारा पूरा चेंज इन एंट्रोपी. S2 माइनस S1. फॉर एडियाबेटिक प्रोसेस आई हैव टोल्ड यू अर्लियर दैट इट इज 0. नाउ लेट्स सी हाउ द ग्राफ ऑफ दीज विल कम. ग्राफ के लिए जो कार्नोट साइकिल है, अगर हमें उसकी एंट्रोपी देखनी है क्योंकि वो हीट इंजन है, तो हीट इंजन पे अगर हम उसकी ग्राफ देखते हैं तो हमें ग्राफ कुछ इस तरीके का मिलता है. इन पीवी वी गेट द ग्राफ लाइक दिस वे. दिस इज पी, दिस इज वी. तो ग्राफ ये, फिर ये, दिस एंड दिस समथिंग. प्रोसेस आपकी साइक्लिक होती है इसमें. सो दिस इज योर आइसोथर्मल रिएक्शन, सॉरी आइसोथर्मल प्रोसेस. दिस इज योर एडियाबैटिक प्रोसेस. अगेन दिस इज योर आइसोथर्मल एंड दिस इज योर एडियाबैटिक प्रोसेस. अगर हमको इसी कार्नोट साइकिल के ग्राफ को अगर हमें एंट्रोपी के टर्म में रिप्रेजेंट करना है, एंट्रोपी और टी के टर्म में, देन हाउ विल वी राइट. मैं ये बीच का पार्ट मिटा रही हूँ अभी. इसके लिए जो हमारा ग्राफ बनकर आएगा फॉर टी एंड एस, इट विल कम वन रेक्टेंगल. दिस आई हैव टोल्ड यू अर्लियर. ठीक है, यहाँ पे भी ये वाला पार्ट आपका आइसोथर्मल है, दिख रहा है आपको, टेम्परेचर कॉन्स्टेंट है यहाँ पे. दिस इज आइसोथर्मल, अगेन दिस इज एडियाबैटिक, दिस इज आइसोथर्मल और दिस इज एडियाबैटिक. ये तो हो गया जनरल साइक्लिक कर्व इनके कार्नोट साइकिल का, आइसोथर्मल एडियाबैटिक केस. अब मैं बात करती हूँ कि एक जनरल एंट्रोपी के इन फॉर्मूले से अगर हमें टी और एस के बीच में रिलेशन निकालनी है तो हम क्या क्या चीज़ बोल सकती हैं. मैं एक ये वाला रिजल्ट मिटाती हूँ.
एक जनरल फॉर्मूला हमारे पास ये ला करके रखा है हमने. ये जो फॉर्मूला है दिस इज एंट्रोपी एंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स का स्टार्टिंग पार्ट है, जिसमें एस और टी का रिलेशन है. यहाँ पे आप देख सकते हैं केवल एस और टी है. तो एस और टी के केस में जो हमारा ग्राफ बन के आता है, ये तो हो गया आपका आइसोथर्मल प्रोसेस, ये हो गया आपका एडियाबेटिक प्रोसेस. एडियाबेटिक प्रोसेस में के लिए मैंने क्या बोला था कि डीएस आपका जीरो होगा तो एस कांस्टेंट होगा. सो यू कैन सी हियर कि एस आपका कांस्टेंट है, आइसोथर्मल का भी क्लियर है. लेकिन अगर आइसोबारिक होगा मींस दिस वन और आइसोकोरिक होगा मींस दिस वन, CVLN T2 upon T1 and CP LN T2 upon T1, तो इनका ग्राफ क्या होगा? ये क्वेश्चन शायद लास्ट ईयर ही IIT जैम के पेपर में पूछ चुका है. तो सी, उसको बताने से पहले मैं ये बताना चाहती हूँ, व्हाट इज द ग्राफ ऑफ log x? log x का ग्राफ कैसा होता है, पहले ये बात करते हैं, फिर हम आएंगे यहाँ पे कि CP LN T2 upon T1 क्या होगा, CVLN T2 upon T1 क्या होगा. ठीक है, अब देखिए हम कई चीज देखते होंगे. log x with base e है ना, फिर आपको मिलता है कभी कभी log x base 2, फिर आपको मिलता है कि log x base 10. what is the difference? generally जो log का जो curve है वो आपका ऐसा ही है कुछ. ठीक है, ये बात तो क्लियर हो गया कि हमारा T2 upon T1 this one must be any number or variable. तो log है तो उसका मतलब कर्व तो यही होगा. पर CP का और CV में क्या कोई डिफरेंस आएगा? ये पार्ट तो सेम हो गया, CP और CV का सारा रोल है. तो see here that log of x with e, if I'm taking, इसका मतलब e पे इस फंक्शन की वैल्यू 1 होगी. मतलब e की वैल्यू 2 और 3 के बीच में लाई करती है. दिस इज माई 1, दिस इज 2 और दिस इज 3. तो e की वैल्यू 2 और 3 के बीच समथिंग लाई करती है. तो मैं कहूँगी कि मान लीजिए अगर यहाँ पे e है तो इसके रिगार्डिंग जो वैल्यू यहाँ पे आ रही है दैट इज 1. तो अगर कोई ग्राफ आपका ऐसा है कि वो यहाँ पे 1 को दिखा रहा है तो मतलब वो log x बेस e है. लेकिन अगर मान लीजिए यहाँ पे आपका 2 आ रहा है, अगर इसकी बात करें तो 2 पर इसकी वैल्यू 1 आनी चाहिए. अगर ऐसा कुछ हो गया 2 पर इसकी वैल्यू जो फंक्शन है log x, ये जो फंक्शन है log x, इसकी वैल्यू अगर 1 आ रही है देन दिस इज ग्राफ ऑफ log 2x. तो ग्राफ आपको कैसे मिला? एक CP मिल गया और एक CV, दोनों के केस में ऐसे होगा. अब किसका कर्व ज्यादा होगा? मतलब CP का भी ग्राफ आपका ऐसा होगा और CV का भी ग्राफ ऐसा ही होगा. पर ये आपका CV होता है और ये आपका CP होगा अगर ये आपका T है और ये आपका S एक्सिस को रिप्रेजेंट कर रहा है. ठीक है, ऐसा इसलिए होता है, यहाँ पे देखिए इसको थोड़ा भी इसका टेम्परेचर इंक्रीज किया जाएगा तो चेंज इन एंट्रोपी ज्यादा हो रही है. थोड़ा भी टेम्परेचर अगर हम इंक्रीज कर रहे हैं तो चेंज इन एंट्रोपी ज़्यादा हो रही है और इसमें तो उतना ही टेम्परेचर, ज़्यादा टेम्परेचर इंक्रीज करने के बाद उतना कहीं आपको मिल रहा है. मतलब ये हाइट का फर्क देखिए यहाँ पे और यहाँ पे. ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब CV है तो आपका W वाला टर्म तो जीरो हो जाता है, DQ is equal to DU हो जाता है. सिर्फ एक टर्म की वजह से एंट्रोपी में डिस्टर्बेंस होता है जो हीट मिल रही है. और इसमें क्या होता है, CP की वैल्यू आपकी क्या होती है, DQ is equal to DU plus DW. ठीक है, दैट मीन CP का जो टर्म है उसका जो इफेक्ट है हीट को लेकर के दैट इज मोर, उसकी वजह से डिस्टर्बेंस मोर होगा. तो दैट विल बी मोर स्टीपर, CP विल बी मोर स्टीपर दैन कर्व ऑफ CP will be more steeper than curve of CV. इसी तरीके से यहाँ पे भी आप देख सकते हैं curve of adiabatic process is more steeper than isothermal. तो यहाँ पे केस में CP will be more steeper, यहाँ के केस में adiabatic curve will be more steeper.